अस्सलाम वालेकुम। तो आज पूरे 1 महीने बाद मैं शायद वीडियो बना रहा हूँ, और वो भी इसलिए कि मैं एक कैटल फार्म आया हूँ। अभी जैसे कि आपको पता है ईद आने वाली है, तो उसी सिलसिले में ज़रा जानवरों के रेट्स वगैरह आपको बताते हैं। हमारे दोस्त हैं, उन्होंने एक अपना जानवर लिया था, तो वो यहीं बंधा हुआ था, तो मैंने कहा ज़रा रेट भी मालूम हो जाएंगे और इनका बछड़ा भी देख लेंगे। तो ये हैं वो भाई, तो वही दिखा रहे हैं आप अपना बछड़ा। जी जी बिल्कुल। तो यहाँ पे क्यों बांधा है आपने? यहाँ पे इसलिए बांधा है, यहाँ पे हर चीज़ की सहूलत है। सहूलत है, हर चीज़ की सहूलत है, और यहाँ पे हमारी जान पहचान भी है। जान पहचान भी है। सबसे ये है किधर वैसे? ये है माटापान रोड, मलिर कैंटोनमेंट का एरिया है। मलिरगढ़। अच्छा, ये जो कैटल फार्म है ये क्या सुराब गोट की मंडी में लगता है? नहीं नहीं, वहाँ पे नहीं लगता कैटल ये? फार्म नहीं लगता, ये इधर ही बाड़े का ही चक्कर है सारा। हाँ। इधर ही माल सारा इनका बिक जाता है। अच्छा और अच्छा इनकी जान पहचान हमारी काफ़ी सालों से। अच्छा और अच्छा सारे जानवर इनके माशाल्लाह से बहुत खूबसूरत हैं। अच्छा अच्छा। बाकी आप देख सकते हैं। बाकी तो हम देख ही सकते हैं, बड़े खूबसूरत खूबसूरत जानवर हैं। चलो, हमें तो खैर बकरे लेने हैं यार, हमें बकरे बकरे दिलाओ यार। हम तो आपको अपना बछड़ा दिखाने आए। पता है बस। ये तुम्हारा वाला है ना? ये हमारा वाला है। ये कितने का है माशाल्लाह? ये लिया है 4,55,000 का। तुम सामने तो हो कैमरे के, अब हमको पता तो चले किसने लिया है, किस हीरो ने लिया है इतना खूबसूरत बछड़ा। नहीं रहे, बात करो इससे क्यों नहीं। ये अभी थोड़े गुस्से में है। अच्छा, गुस्से में? ओ, मारेगा ये? इसमें ताकत भी बहुत है। इसकी मुझे लग रहा है मोरा वोरा भी टूट जाएगा। नहीं नहीं, ये सफ़र कर आया ना। ये माशाल्लाह बहुत अच्छा है। और रेट बताओ यार के। और बाकी ये इसके तो मत पूछे। अच्छा, ओहो, ये है थोड़ी छोटा, गुस्से में, लेकिन बहुत खूबसूरत नस्ल है। अच्छा। ये है 9,50,000 का। 9,50,000? ये इतने में बिका है। लेकिन यार भारी तो वो ज़्यादा लग रहा है तुम्हारा वाला। कुछ पैसे तो नस्ल के भी तो हैं। खूबसूरती के और नस्ल की। यार ये तो तुम रेसिज्म कर रहे हो। और इस इधर आ जाए, ये बहुत प्यारा जानवर है, खूबसूरत माशाल्लाह। ये कितने का? रेट बताओ ना। ये बिका है 6,05,000 का। 6,05,000? अच्छा। ये जो 5,000 वाली कहानी है ना, ये मिठाई के पैसे होते हैं। अच्छा अच्छा अच्छा। ये चक्कर बहुत है। और ये वाला और ये वाला जोड़ी बिकी है। अच्छा, ये वाली और ये जो खूबसूरती का तुम बता खूबसूरत रहे थे, नंबर 1, कितने जोड़ी की? बिकी है। कितने की? ये लगभग 16,90,000 की बिकी है। 16,90,000? सारा पैसा खेल का है, पैसों का है। सारे पैसे खेल पैसों का है। खूबसूरती के लिए? खूबसूरत है ना? सूरत है माशाल्लाह से। अच्छा बाकी राह में कुर्बानी के बाद। अच्छा। मगर सबसे अच्छा वो है जो हमने लिया है। आपस की बात है, अच्छा भी है। सबसे अच्छा है, लेकिन नो डाउट ये भी बहुत अच्छा है। बाकी उनके तो मुझे रेट यार ये मुझे क्योंकि काफी मेरे बड़ा लिए लग रहा है। ये कितने का? ऑस्ट्रेलियन है ना, इसकी थोड़ी कॉस्ट कम हो जाती है फिर इस चक्कर में। वो कहते हैं ऑस्ट्रेलियन का जो गोश्त होता है वो बल्कि ये भी काफ़ी अच्छा है जानवर है, मगर ऑस्ट्रेलियन है इसलिए कॉस्ट नहीं, बड़ा ये लग रहा है। ये कितने का होगा? पता नहीं यार, यहाँ का नाम मैं ऑनर हूँ ना मालिक हूँ। अच्छा तो अच्छा। उर्दू इंग्लिश दोनों में नहीं होगा। चले, माशाल्लाह जानवर तो अच्छे हैं। माशाल्लाह सब अच्छे हैं, कुर्बानी। हाँ, अच्छे तो सब है। हाँ, ये जो ब्राउन में खड़ा हुआ है इसकी बात बता सकता हूँ, क्योंकि इससे बहुत बहस की थी हमने लेने के लिए। ये वाला? इसके लिए हम लोग लेने आए थे, ये बहुत बहस कर रहे थे। इन्होंने आखिरी 4,25 लगाए थे। 4,25? आखिरी। और हमने इसके लगाए थे 3,60। 3,60 का नहीं बेचा। 3,60 का नहीं। और बाकी जानवर तो सारे ही अच्छे हैं माशाल्लाह से। और ये कितने का जानवर है? ये आप इसको ऐसे ही ले लग रहा है ये खरीद सकते हैं। ये आप पैसों से नहीं खरीद सकते, इसको ऐसे ही ले जाए। अच्छा।
भी पिला दें, इतनी मिस्किनों की तरह देख रहे हैं। अच्छा वैसे तो ये जो रोड पे मैं चल रहा हूँ बड़ी ख़तरनाक होती है, लेकिन अभी ख़तरनाक है नहीं, क्योंकि जो भारी जानवर होते हैं ना वो पीछे से अपनी लात उठा नहीं सकते, तो टेंशन वाली बात। ये सिंगल नहीं बेच रहे ये लोग, दोनों एक साथ बेचेंगे। दोनों एक साथ बेच रहे हैं, दोनों को एक ही जगह। यार ये तो वो लग रही है मुझे बच्ची है। बच्चिया। बिल्कुल। अच्छा अच्छा, दोनों बच्चे हैं माशाल्लाह से, बहुत खूबसूरत हैं। क्या करूँ? नकील नकेल बांध लूँ? बांध रहे हैं वो हो नकेल कहाँ बांध रहा है भाई? अच्छा अच्छा, हाँ भाई हम भी देखते हैं नकेल कैसे बनती है। ये नकेल बांध रहे हैं, वो जो नाक से नहीं निकल के जाती। और महेश भाई आपको जानवर पसंद आए? बहुत महंगे। बहुत महंगे हैं? नहीं पसंद आए, मैंने तो पूछा ही नहीं। महंगे महंगे तो हैं जाहिर है, पसंद आए। पसंद नहीं, पर देख के करना पड़ता है ना। अच्छा महंगी अच्छा, चीज़ पसंद आया तो फिर क्या विद इन औकात। सर हम सब भाई आपको अच्छे लगे जानवर? हाँ भाई यहाँ सारे अच्छे हैं, सारे अच्छे सारे अच्छे पसंद सब आ गए। पसंद सब आ गया, बहुत पसंद आ गए। चल गार्डन गार्डन सब हो गया। अच्छा बाय द वे अभी ये जिस लाइन में ये कैटल फार्म है वहाँ पे बहुत सारे फार्म हाउस भी हैं, तो उसी फार्म हाउस की लाइन में ये एक और बहुत सारे कैटल फार्म्स भी हैं, तो उसी में से एक ये कैटल फार्म है जिसका नाम ढाका वाला कुछ है। और ये हाँ बाहर बनाएंगे? नहीं अंदर, अंदर खोल देंगे। गुस्सा है मैं। अच्छा माशाल्लाह से जानवर तो सभी अच्छे होते हैं, अल्लाह की रहमत है कुर्बानी। अच्छा अगर वो भागा, बता रहा हूँ बहुत क्यूट है। कौन सा यार? उस दिन यहाँ वो है ना पकड़ने वाला, किलो के हिसाब से पैसे लेते हैं। हाँ। उसके बाद ये 40,000 ऊपर ये तो भैंस है, तू ऐसा हो जाएगा। भैंसा नहीं है ये? नहीं ले ली। क्लास फोटोग्राफी हो रही है, देख। अच्छी है।